सर्दियों के इस मौसम में अपने बर्ड को स्वस्थ कैसे रखें। जी हाँ दोस्तों, देख सकते हैं बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ रही है और सर्दी के इस मौसम में अगर अपने बर्ड्स को बहुत अच्छा रखना है तो रात में उनका पानी निकाल कर फेंक दीजिए। सुबह सुबह 12 या 1 बजे के आसपास आप सुबह सुबह गर्म पानी करके लाइए और इस तरह से गर्म पानी लेकर अपनी कॉलोनी में पहुँचिए, जैसा कि मैं पहुँच गया हूँ। और अपने बर्ड्स को देखिए, यहाँ पर साफ बर्तन में, खाली बर्तन के अंदर जो यहाँ रखा हुआ है उसमें पानी प्रोवाइड किया। पूरे बर्ड्स ने देख सकते हैं यहाँ पर पानी पीना स्टार्ट कर दिया है। और इस तरह से ये सुबह सुबह आप इनको हल्का सम पानी, जो नीम गर्म पानी बोलते हैं, वो प्रोवाइड करिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये दाना जो हमने निकाल लिया था, इस दाने को